السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس، إن وعد الله حق، فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ اس دنیا کو فرماتا ہے کہ یہ دھوکہ ہے. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، جس نے اسے بنایا اور اپنی طاقت قدرت سے اکیلے بنایا، کوئی مدد کسی سے نہیں لی، بلا وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمِ، بہت طاقتور ہے بنانے والا اور بہت بڑا علم رکھنے والا. پھر کہتا: ما مسنا من لغوب، اتنا میں نے بنایا، تھکاوٹ میرے قریب سے نہیں گزری. پھر اتنے سارے نظام کو بنایا تو کہتا: لا یعودہ حفظہما، اس سارے نظام کو چلاتے کنٹرول کرتے تمہارا رب بالکل نہیں تھکتا. پھر اتنی بڑی، کہا آپ تھوڑے سے لوگ بیٹھے ہوئے، مجھے آپ پلر کے پیچھے نظر نہیں آ رہے کون بیٹھے، اور جو پلر کے پیچھے انہیں میں نظر نہیں آ رہا میں کہاں بیٹھا ہوں، کیا شکل ہے. اور میرا اللہ اتنی بڑی کائنات کے بارے میں کہتا ہے: لا يعزب عن ربك من مثقال ذرة، تیرے رب کی نظر سے ایک رائی کے برابر ایک دانہ بھی چھپ نہیں سکتا. سواء منكم من اسر القول ومن جهر به، دنیا میں کتنے انسان اس وقت بول رہے ہیں، کوئی کہیں سو چکے، کہیں اٹھ رہے، بول رہے. 6000 زبانیں ہیں جو آج بولی جاتی ہیں، بول رہے جانور، بول رہے پرندے، بول رہے. تو میں قربان جاؤں، میرا اللہ کہتا ہے جو زور سے بول رہا ہے اس کی بھی سن رہا ہوں، جو آہستہ بول رہا ہے اس کی بھی سن رہا ہوں، جو کائنات میں شور مچا ہوا ہے ایک ایک کی الگ الگ آواز سن رہا ہوں. ومن ہوا مستخفم باللیل، رات کے اندھیرے میں جو چل رہے ہیں ان کو بھی دیکھ رہا ہوں. وسارب بالنہار، اور دن کے اجالے میں چل رہے ہیں ان کو بھی دیکھ رہا ہوں. اور پھر
इससे भी अगला अगला उसकी अगला अगला दर्जा उसके इल्म का, उसकी ताकत, फ़इन्नहु यालमु सिर्रा व अख्फा, कि तुम जो आहिस्ता आहिस्ता बातें करते हो ये तो किसी तरह तुम करीब होकर मुमकिन है सुन लो, लेकिन जो तुम दिल की धड़कनों में बात करते हो वो तो तुम खुद नहीं सुनते हो। अब मैं कुछ बोलूं, मैंने जबान बंद की है और अपने दिल में कुछ बोला हूं कि मेरे कानों ने नहीं सुना, और इतने कितने इंसान हैं जो अपने दिल की दुनिया में अब बातें अपने आप से कर रहे हैं, जबान हरकत नहीं कर रही। अल्लाह ताला कहता मैं वो भी सुन रहा हूं। वला तुगल्लतुहु कसरतुल मसाइल, और तुम सब जब बोलते हो तो मुझे गलती नहीं लगती कि ये क्या कह रहा है, ये क्या कह रहा है। वला युश्गिलुहु कौलुन अन कौलिन, और जब तुम सारे इकट्ठे बोलते हो तो उसकी वजह से मुझे ये परेशानी नहीं होती कि ये क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है। वला युश्गिलुहु समउन अन समइन, वला युल्हीहि कौलुन अन कौलिन, और जब तुम सब इकट्ठे बोलते हो तो तुम सब का इकट्ठे सुनते हुए किसी एक से भी मैं गाफिल नहीं होता, सबकी सुनता हूं, सब पर हावी हूं। अला लहुल खल्क वल अम्र, दुनिया को बता दो कि इस कायनात का खालिक भी अल्लाह है और इस कायनात का हाकिम भी अल्लाह है। कुल इन्नल अम्र कुल्लहु लिल्लाह, इन्हें बता दो सारी हुकूमत अल्लाह के हाथ में है। व अन्नल कुव्वत लिल्लाह जमीअ, इन्हें बता दो कि सारी ताकत अल्लाह के हाथ में है। قُلِ اللَّهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ, इन्हें बताओ कि असल बादशाह अल्लाह है। अगर दुनिया में कोई बादशाह असल होता तो मरता क्यों, बीमार क्यों होता, पहरे क्यों खड़े करता, और सारे पहरों के दरमियान मौत उठा के क्यों ले जाती। अजल ही ने छोड़ा न किसरा न दारा, इसी से सिकंदर सफाते बिहारा, हर एक लेके क्या क्या न हसरत से धारा, पड़ा रह गया सब यूं ही ठाठ सारा, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। मिले खाक में अहले शां कैसे कैसे, मिटे नामियों के निशां कैसे कैसे, जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। अगर कोई अपनी ताकत से बादशाह है तो मरता क्यों है, उसकी हुकूमत को जवाल क्यों है। दुनिया का फातह अजीम सिकंदर द ग्रेट, अलेक्जेंडर द ग्रेट, जिसे तारीख ने आजम का टाइटल दिया, उसके चमचों ने नहीं, हमारे बादशाहों को तो हमारे चमचों ने बड़ा बनाया, उसे तारीख ने बड़ा बनाया। अब 32 साल, 33 भी पूरे नहीं, 32 साल 10 महीने 8 दिन, इतनी ताकत और कितनी गर्दनों के, कितनी खोपड़ियों के मीनार खड़े कर दिए। मेरा जिला मुल्तान है, वहां वो जख्मी हुआ, तीर उसके अंदर तक गया। हो उस गुस्से में उसने मुल्तान के कुत्ते बिल्ले भी ज़बह करा दिए, खोपड़ियों के मीनार खड़े कर दिए, और इराक जब बाबल पहुंचा है तो 33 साल की उम्र भी नहीं है, भरपूर जवानी है, और एकदम मौत ने झटका दिया। 20-25 दिन या 1 महीने के सफर पर अपना देश रह गया है, तो उसकी आखिरी तमन्ना थी, कोई है, कोई है मुझसे मेरी सारी हुकूमत ले ले और मुझे घर पहुंचने के लिए चंद दिन मोहलत दे दे, मैं घर में मरना चाहता हूं। मकदूनिया। तो अला लहुल खल्क वल अम्र, कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, इन्हें बताओ असल बादशाह अल्लाह है। तो तुतिल मुल्क मन तशा, जिसको चाहे बादशाह बना, व तंजुल मुल्क मिम्मन तशा, जिसके चाहे कदमों के नीचे से कुर्सी को खींच ले, व तुइज्जु मन तशा, जिसको चाहे इज्जत दे दे, व तो ज़िल्लु मन तशा, जिसको चाहे जलील करके गिरा दे। उसे क्या देर रखती है इज्जत देने में, जलील करने में क्या देर। ऊपर से निजाम चलते हैं, ऊपर से निजाम चलते हैं। बियदिकल खैरु इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर, हर
चीज के खजाने उसके हाथ में है, हर चीज की ताकत कुदरत का वो मालिक है। आजिज होने से पाक है, जहालत से पाक है, सोने से पाक है, ऊंघने से पाक है, थकने से पाक है, बीवी से पाक है, बच्चे से पाक है, जरूरत से पाक है, हाजत से पाक है, किसी सहारे आसरे से पाक है, अपनी जात में अकेला है, तन्हा है, अहद है, लम यलिद है, लम यूलद है, लम यकुल लहू कुफ्वन अहद है, समद है, कादिर है, मुक्तदिर है, मुकद्दर है, मुअख्खर है, मुकद्दम है, आली है, मुतआल है, बर है, तवाब है, हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु, आलिमुल गैब वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। बताओ ब्रैडफोर्ड वालों को, किधर भागे जा रहे हो? पौंड पे ईमान बेच दिया, गैरत बेच दी, जवानी बेच दी, सब कुछ लुटा दिया और औरों के हवाले करके कब्र में चले गए। अपनी जिंदगी की दौड़ अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ। फ़फ़िर्रू इलल्लाह, क्या खूबसूरत बात, फ़फ़िर्रू इलल्लाह। सारी सुबह उठते ही आप लोग दौड़ पड़ते हो पागलों की तरह, ट्रैफिक भागी जा रही, भागी जा रही, भागी जा रही, किधर जा रहे हो? ये क्या लाइफ क्वालिटी है कि तुम अपने पैसे से खुद भी खुशी से नफा नहीं उठा सकते हो? टाइट टाइट टाइट, प्रॉब्लम प्रॉब्लम प्रॉब्लम, स्ट्रेस स्ट्रेस, जॉब ड्यूटी जॉब ड्यूटी। तो इस पैसे को क्या करना है? सिर्फ गिनने के लिए रखा हुआ है? ना बच्चों के लिए टाइम है, ना बीवी बच्चे छोड़ो, तुम्हारे पास अपने लिए भी टाइम नहीं। ये क्या जिंदगी, ये क्या लाइफ क्वालिटी है? फ़फ़िर्रो इलल्लाह। मेरा अल्लाह कहता है कमाओ, नहीं रोकता हूं, कमाओ, लेकिन हलाल कमाना, हराम ना कमाना, सच बोलना, झूठ ना बोलना, दयानतदारी से कमाना, धोखा ना देना, हलाल खाना, सूद ना खाना, हलाल बेचना, शराब ना बेचना, या मैं उससे सौदा छोड़ दे फिर जाओ जो मर्जी कर, मुझसे कलमे का सौदा किया तो मेरी मान के चल, अन करीब वो सब कुछ कर दूंगा जो तू चाहता है। अब्दी अंत तुरीद व अना उरीद वला यकूनु इल्ला मा उरीद फइन सल्लमतली फी मा उरीद कफैतुका फी मा तुरीद। ओ मेरा बंदा, एक तू चाहता है, एक तेरा रब चाहता है, जो तू चाहता है वो तेरे रब के बगैर नहीं हो सकता, और जो तेरा रब चाहता है तुम सब के बगैर कर देता है। अगर तू ये चाहता है कि तेरी हर ख्वाहिश पूरी हो, तो एक तरीका तेरे जहन में है कि मैं पैसा बनाऊंगा फिर हर ख्वाहिश पूरी करूंगा। खुश होके दिखा दे पैसे से, पैसों से खुशी खरीद के दिखा दे, पैसों से सुकून खरीद के दिखा दे। छोटी जी शे जड़े तेरे अंदर ही, तेन बार में को नहीं लैनी पौनी, खुशी खरीद के दिखा दो, सुकून खरीद के दिखा दो। अगर पैसा ही सब कुछ है, इज्जत का तुम्हें धोखा लगता है, लोग तुम्हें नहीं सलाम करते, तुम्हारे पैसों को सलाम करते हैं, तुम समझते हो मुझे इज्जत मिल रही है। तो मेरा अल्लाह कह रहा है अगर तू ये चाहता है कि तेरी हर ख्वाहिश पूरी कर दूं, तो एक तरीका मैं बताता हूं। एक तुमने बनाया कि पैसा बनाओ, पाउंड बनाओ, डॉलर बनाओ, फिर जो चाहे मर्जी करो। अरे जब तक तुम पैसा कमा के फारिग होते हो तुम्हारी जिंदगी खत्म हो चुकी होती, शाम हो चुकी होती, 40 साल के बाद तुम्हारे हाथ में पैसा आता है, पीछे रह की गया, असर तो हो गई, पीछे दिन कितने बाकी हैं जिससे तुम कहना चाहते हो हम जो चाहे मर्जी करें। तो एक मेरा अल्लाह बता रहा है फइन सल्लमतली फीमा उरीद। मेरे बंदे ब्रैडफोर्ड में जो मैं कहूं वो करता जा, लोगों को ना देखना, लोग तुम्हें पागल, नबियों को पागल कहा गया। अइन्ना लतारकु आलिहतना लिशाइरिन मजनून, मेरे नबी को पागल कहा गया, साहिर काहिन, इन्नक लमजनून। तो अगर तुम्हें दीवाना कहा गया तो कौन सी बड़ी बात है? लोगों ने हुसैन को सूली पे नेजों पे चढ़ा दिया, यजीद को तख्त पे बिठा दिया, इंसानियत का क्या मेयार? मेयार तो वह है जो अल्लाह कायम करे। अगर तुमने अल्लाह को पा लिया है, मौज करो। फइन सल्लमतली फीमा उरीद कफैतुका फीमा तुरीद, तू वो कर जो मैं कहता हूं।
वो ना कर जो बाजार में हो रहा है, जो ब्रेडफोर्ड में हो रहा है, जो पाकिस्तान में हो रहा है, जो इंडिया में हो रहा है, जो अमेरिका में हो रहा है, वो कर जो तेरा अल्लाह कहता है। और फिर उस पर जम जा, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बनल्लाहु थुम्मा इस्तक़ामू من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا। मुझ से डील कर, ये तेरे चंद सुबह हैं, तेरी चंद शाम हैं। जिंदगी 50, 60, 70 साल, क्या जिंदगी है, क्या जिंदगी है। क्या इसमें बतू मेरा बन जा, कमाने जा, नहीं रोकता, शादी भी कर, माल भी बना, माल जमा कर, जकात दे दे, जमा कर, कोई नहीं रोकता। 2.5% मुझे दे दे, बाकी बेशक जमा कर ले, मैं नहीं रोकता। 10 की बजाय 100 दुकानें खोल, पर एक शराब की बोतल न रखना, वरना तेरी मेरी जंग है। कारोबार कर, सूद पे ना जाना, वरना तेरी मेरी जंग है। मैं यहां कुछ नहीं कहूंगा, यहां यजीद को तख्त पे बैठा दिया, हुसैन को नेजे पे चढ़ा दिया, यहां का क्या है। पर्शियन रोमन अंपायर के बादशाह सोने के बर्तनों में खाना खा रहे हैं, दुनिया की सबसे बड़ी हस्ती मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। एक सहाबी आते हैं, या रसूल अल्लाह, अब ये देखें ना, मैंने पत्थर बांधा हुआ है अपने पेट पर भूख की वजह से, तो आपने अपना कुर्ता उठाया, मेरा भी देखो, 2 पत्थर बांधे हुए थे भूख की वजह से, 2 पत्थर, उसको टाइट, पेट को टाइट करने के लिए कि भूख का एहसास ना हो। तो मेरे बंदे एक काम कर, क्या कर, मैं जो कहूं वो कर दे। फफिरु इलल्लाह, दौड़ो पैसे के पीछे नहीं, मेरे पीछे दौड़ो। कमाने के लिए वॉक करो, कमाने के लिए जॉगिंग करो, और दौड़ने के लिए तेरा अल्लाह है। दौड़ो अल्लाह की तरफ, भागो अल्लाह की तरफ, ढूंढो अल्लाह को, पाओ अल्लाह को। अल्लाह मिला तो सब कुछ मिला, अल्लाह ना मिला तो कुछ ना मिला। मेरे रब के इज्जत की कसम, अल्लाह मिल गया तो सब कुछ मिला, उसको खो के क्या हासिल हुआ। 7 बर्र आजम तुमने मालिक बन गए, लेकिन अल्लाह नाराज है, तुम मौत के बाद क्या करो। या तो अल्लाह की जन्नत दोजख का इनकार कर दो, तो फिर ठीक है, जाओ मौज करो, लेकिन जन्नत को भी मानते हो, जहन्नम को भी मानते हो, अल्लाह को भी मानते हो, रिसालत को भी मानते हो, खत्म नबूवत को भी मानते हो, तो फिर किधर जा रहे हो। क्या लॉजिक है इस जिंदगी की। बनाने वाला कह रहा है धोखे में जा रहे हो, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर। तो हक क्या है, ज़ालिकुम अल्लाहु रब्बुकुमुल हक, हकीकत तेरा अल्लाह है, हक तेरा अल्लाह है। हकीकत क्या है, अल हक्कतु मल हक, वमा अदराका मल हक। हकीकत आखरत है, हकीकत आखरत है, हकीकत आखरत है, अल हक, हकीकत ही धमाका है। जो आके एक हथौड़ा है जो दिमागों पे अल्लाह ने मारा, ऐसे हुआ क्या। मैं तो ये ब्रेडफोर्ड की फैक्ट्री को हकीकत बना के बैठा, मैंने कहता ठा अल हक, फुल स्टॉप आ गया, हकीकत ऐसे झंझोड़ा। फिर अल्लाह कहता मल हक, और तुझे पता भी है हकीकत है क्या। कन्हैया अल्लाह नहीं पता, बमदरा कमल हक, तू जान भी नहीं सकता हकीकत क्या है। धोखे का शिकार है, फरेब का शिकार है। सबसे बड़ी हकीकत अल्लाह है, ذَلِكُمْ اللَّهُ رَبُّكُمُ الْحَقَّ فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالُ فَأَنَّا تُصْرَفُونَ। सबसे बड़ी हकीकत अल्लाह है, और सबसे बड़ी हकीकत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अल्लाह अपने साथ हक इस्तेमाल कर रहा है, ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक, और अल्लाह अपने हबीब के साथ हक इस्तेमाल कर रहा है। व आमनु बिमा नुज़िल अला मुहम्मदिन व हुवल हक मिन रब्बिहिम, मेरा नबी हक, अल्लाह हक। तीसरी हकीकत अल हक्का, मल हक्का, व मा अदराका मल हक्का। तीसरी हकीकत आखिरत, क़यामत, मौत के बाद की जिंदगी, दुनिया का फना होना, ये सब कुछ अल्लाह तोड़ने वाला है, मिटाने वाला है। इदा ज़ुलज़िलतिल अर्दु ज़िलज़ालहा, जो जिंदा होंगे वो देखेंगे जब जमीन पे जलजला आएगा। इदा शम्स कुवरत, जिंदा बदनसीब क़यामत को देखने वाले देखेंगे जब सूरज फटेगा, बेनूर होगा। वैदल कवा के बुनतफरत,
वैदन नुजूम कदरत, जब सितारे तबाह हाल होंगे, व इदल जिबालु सुयरत पहाड़ रेत बनेंगे, व इदल इशारु उत्तलत ऊंटनियों का मालिक कोई ना होगा, व इदल वुहूशु हुशरत जानवर जंगलों से भाग के इंसानों की तरफ, इंसान इन शहरों से भाग के जंगलों की तरफ, व इदल बिहारु सुजरत समुंदरों में आग। मैं पनामा से आ रहा हूं, एक तरफ पैसिफिक ओशन है एक तरफ अटलांटिक, दुनिया के बहुत बड़े, मैं वहां सोच रहा था कि जब इनमें आग लगेगी तो क्या मंजर होगा। वह इदल बिहार सुजरत, सारे साथ 71% पानी है आग होगी, हमालय पहाड़ कल अहन मनफूश ऐसे रुई बन जाएगा, इदा जुलजिलतिल अर्द जिलजालहा إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. یہ حقیقت ہے، ٹھو ٹھو دھماکے، ایسا ہی دن ہوگا، جاب پہ جانا ہے جاب پہ جانا ہے، اگر بریڈفورڈ آباد ہوگا مجھے دیر ہو رہی، جاب پہ جانا ہے جاب پہ جانا ہے جاب پہ جانا ہے، اے ہے ہمیں بچے کو تیار کریں جلدی جلدی اسکول بھیجنا ہے اسکول بھیجنا ہے، ये उधर भाग रहा है वो उधर भाग रहा है वो इधर भाग रहा है वो उधर जा रहा है, कोई हल लेके जा रहा है कोई सब्जी लेके जा रहा है और कोई टोकरी लेके जा रहा है, कोई झाड़ू दे रहा है कोई रोटी पका रही है, कोई मक्खन का पेड़ा बना रही है, कोई दही को बलो के उसमें से मक्खन निकाल रही है, कोई लस्सी बना रही है, कोई अपने जानवर को चारा डाल रहा है, कोई दुकान खोल के झाड़ू दे रहा है, कोई तख्त शाही पर बैठने के लिए ताज पहन रहा है, कहीं दो लश्कर आमने सामने लड़ने के लिए तैयार खड़े हैं, परिंदे घोंसलों से निकल कर जा रहे हैं ब्रेडफोर्ड की तरफ के रोज आते हैं आज कुछ खाने को मिलेगा, सूरज भी निकला है उसे भी कुछ खबर नहीं आज मेरे साथ क्या होने वाला है, चांद भी डूबा है उसे भी कुछ खबर नहीं मेरे साथ क्या होने वाला है, सितारे भी धुंधले हुए हैं उन्हें भी कुछ खबर नहीं क्या होने वाला है, आसमान उसी तरह बहुत बड़ी छत है उसे खबर नहीं क्या होने वाला है, हमालिया पहाड़ तकब्बर से सर उठा के खड़ा है कि मुझे कौन हिला सकता है, जमीन का फैला हुआ मैदान बड़े फख्र से कहता है मैनू कौन हिला सकता है, दरिया सहरा बिफरे हुए दरिया गिरते हुए गिरती हुई आबशारें कह रही हमें कौन हिला सकता है, एक दम फइदा जाअत तम्मतुल कुबरा एक खौफनाक आवाज आएगी, दुकानदार को दुकान भूल जाएगी, बादशाह को तख्त भूल जाएगा, माओं को औलाद भूल जाएगी, बीवी को खामिंद खामिंद को बीवी भूल जाएंगे, माएं दूध पीते बच्चों को उठा के यूं फेंकेंगे यूं, यौम तज़हलु कुल्लु मुर्ज़ियतिन अम्मा अर्ज़अत, अभी दूध पिला रही अभी लोरियां दे रही जब वो धमाका आएगा यूं फेंकेगी कि तू मर था मर मैं बच्चा, लेकिन आज ना ये बचे ना वो बचे, अरे खौफनाक आवाज, सूरज फटता जा रहा है तारे टूटते जा रहे हैं चांद बिखरता जा रहा है जमीन में दरारें पड़ रही पहाड़ रुई बन रहे हैं समंदरों में आग लग रही, दुनिया के बदनसीब तरीन लोग हैं जो क्यामत का दिन देखेंगे, पर एक खौफनाक आवाज के साथ सारी दुनिया को अल्लाह मौत दे देगा, आज ना रोने वाला है ना दफनाने वाला है ना कफनाने वाला है, मुसलमान तो होंगे नहीं कि कोई जनाजा पढ़ने का कहूँ, ना कोई रोने वाला ना कोई कफनाने वाला ना कोई दफनाने वाला, आज जिन भी मरे इंसान भी मरे बच्चे भी मरे बूढ़े भी मरे जवान भी मरे शाह भी मरे गधा भी मरे हुसन वाले भी खूबसूरत भी, आ ये लाशें पड़ी हैं कोई कब्र नहीं कोई कब्रिस्तान नहीं कोई कब्र खोदने वाला नहीं कोई पुरसा देने वाला नहीं कोई ताजियत करने वाला नहीं, फिर पहले आसमान पे मौत फिर दूसरे को मारा फिर तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां आसमान के फरिश्तों को गिरा दिया जेरो जबर कर दिया, फिर मेरा अल्लाह कहेगा कौन बाकी है, ओए होए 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 आवाज अल्लाह कहेगी कौन बाकी है, तो मलकुल मौत कहेगा या अल्लाह ये अर्श के चार फरिश्ते हैं और ये मिकाइल इसराफील जिब्राइल बाकी हैं, तो अल्लाह ताला फरमाएंगे जिब्रील और मिकाइल मर जाएं तो उस पर अल्लाह का अर्श कहेगा या अल्लाह जिब्रील मिकाइल को तो बचा ले, तो अल्लाह कहेंगे उस्कुत फकत कतबतुल मौत अला मन काना तहत अर्शी, खामोश मेरे अर्श के नीचे मौत ही मौत है,
फिर अल्लाह कहेगा कौन बाकी, वो कहेंगे अल्लाह अर्श के फरिश्ते इसराफील और मैं। अल्लाह कहेंगे अर्श के फरिश्ते मर जाएं, धड़म उग गए। फिर अल्लाह कहेगा कौन बाकी, कहेंगे अल्लाह इसराफील और मैं। इसराफील मर जाए, इसराफील सूर फूंक रोगे तो सूर उसके हाथ से निकलेगा और यूं उड़ता हुआ जाकर अल्लाह के अर्श के साथ ऐसे लग जाएगा जैसे ये बल्ब लगा हुआ है, और इसराफील मरेगा। अब ऊपर अल्लाह, नीचे इसराइल। उन्होंने भी पता लग गया मेरी बारी भी लग गई, उन्होंने टंगा कम भी जा दिया, दड़ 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 दड़। अल्लाह पूछेगा कौन बाकी, वो कहेगा या अल्लाह बस अब तो मैं ही बाकी। तो अल्लाह कहेंगे मत फइन्नका खल्कुन मिन खल्की, होय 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 होय, जा तू भी मर जा, तू भी मेरी एक मखलूक है। ये दुनिया की हकीकत है। फिर अल्लाह ताला कहेगा मन कान अली शरीकन फलियात है, कोई है मेरा शरीक तो आओ। मन कान अली शरीकन फलियात है, कोई है मेरा शरीक तो आओ। मन कान अली शरीकन फलियात है, कोई है मेरा शरीक तो आओ। फिर जमीन आसमान को ऐसे झटका देगा, एक झटका देगा, फिर कहेगा अनल मलिक मैं बादशाह हूं। फिर दूसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल कुद्दूस सलामुल मोमिन, मैं हूं कुद्दूस सलामुल मोमिन। फिर तीसरा झटका देगा, फिर कहेगा अनल मुहैमिनुल अजीजुल जब्बारुल मुतकब्बर। मुतकब्बर तकब्बर कभी ना करना, एड़ी मार के ना चलना, गर्दन टेढ़ी करके ना चलना। आदमी जिना शराब से इतना अल्लाह की नजरों में जलील नहीं होता जितना तकब्बर से जलील होता है। तकब्बर सिर्फ अल्लाह की सिफत है। ओ हो। फिर अल्लाह कहेगा ऐन अल मुलुक, बादशाह किधर है? ऐन अल जब्बारून, वो जालिम किधर हैं? वो कब्जे ग्रुप, वो लैंड माफिया, वो किधर गए? ऐन अल मुतकब्बिरून, तकब्बुर करने वाले किधर हैं? फिर अल्लाह कहेगा लिमन अल मुल्क अल यौम, आज कौन बादशाह है? कोई है ही नहीं जवाब देने वाला। फिर अल्लाह खुद कहेगा लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज अकेले अल्लाह की बादशाही है। भाइयो ये इस दुनिया का अंजाम है। यहां से अल्लाह को पालो, फिर मौज करो, क्यामत का धमाका भी आपको खौफ ज्यादा नहीं करेगा। बस अल्लाह को पालो, अल्लाह को पालो, अल्लाह को पालो। इसके लिए जो कीमत देनी पड़े दे दो। दुनिया ने छूट जाना है, आपकी कब्रों में नहीं जाएगी। औलाद दफन करके वापस आएंगे, कभी फातिहा पढ़ने भी नहीं जाएंगे। हम तो फिर भी कभी ना कभी अपने वालदैन की कब्रों पे चले जाते हैं। यहां कोई नहीं आएगा तुम्हारी कब्रों के फातिहा पढ़ने। याद भी नहीं रहेगा कि प्यो दी कब्र किथे थे, अम्मा दी कब्र किथे। लिहाजा अपनी जिंदगी की मंजिल अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ, अल्लाह बनाओ। फफिर्रू इलल्लाह, अल्लाह कहता है कमाने के लिए चलो और मुझे पाने के लिए दौड़ो। कमाने के लिए सफर करो, मुझे पाने के लिए भागो। फफिर्रू इलल्लाह, दौड़ो अल्लाह की तरफ। वसारिऊ इला मग़फ़रतिन मिन रब्बिकुम, मुकाबला करो, दौड़ में मुकाबला करो कि मैं आगे बढ़ के अल्लाह को पाऊंगा, मैं आगे बढ़ के अल्लाह की मग़फ़रत और जन्नत को लूंगा। साबिकू सारिऊ तनाफसू वफी ज़ालिक फलयतनाफसुल मुतनाफिसून। मेरे भाइयों जिंदगी का असल सही ट्रैक है कि अपनी आखिरी मंजिल अल्लाह बनाओ। फिर कुछ खोया कुछ पाया ये रास्ते की चीजें हैं, इनका ये कोई बड़ा मैटर नहीं करती हैं। अल्लाह को खोकर सब कुछ खो दिया, अल्लाह को पा के सब कुछ पा लिया। ज़करिया अलैह सलाम अल्लाह के नबी, यहया बेटे अल्लाह के नबी, एक के सर पे आरा चल गया, एक को ज़बह करके लिटा के ज़बह कर दिया गया बकरे की तरह, लेकिन कामयाब हैं जो कि अल्लाह मिल गया। कैसे अल्लाह दोनों बाप बेटे का कुरान में जिक्र करता है,
काफ हा या ऐन सौद ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا فإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. ज़करिया अल्लाह से बात कर रहे हैं, ये अल्लाह को ये बात इतनी पसंद आई कि अल्लाह ने जवाब दिया, या ज़करिया, ए ज़करिया, 1,24,000 में सिर्फ 9 नबी हैं जिनसे अल्लाह ने बरा रास खिताब किया कुरान में, 9, उनमें से एक आदम, या आदम, नूह, या नूह एहबत पे सलाम, या आदम उसको अंत वज़ौजु कल जन्ना, या इब्राहिम कद सद्दक्त रुया मा तिलका बियमीनिका या मूसा, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफा, या ज़करिया, या ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलाम, या यहया खुज़िल किताब बिक़ुव्वा, या ईसा बिन मरियम, 8 पहले और 9 अपने हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलाम इस्मुहु यहया लम नजअल लहु मिन क़ब्लु समिया। अब बेटे से बात शुरू हो गई, या यहया खुदिल किताब बिकुवा, इज्जत इतनी कि अल्लाह अर्शों से नाम लेकर बात कर रहा है, और इम्तिहान ऐसा कि बाप के सर पे आरा रख के 2 टुकड़े कर दिया गया और बेटे को लिटा के जबा करके सर अगल और थोड़ा अलग कर दिया गया, लेकिन इज्जत के सेहरे दोनों बाप बेटे के हिस्से में आए, जिल्लत नाकामी उन्हें कत्ल करने वालों पर आई। करबला के मैदान में यजीद ने फतह के झंडे गाड़ दिए, शिमर और इब्ने ज़ियाद ने फतह के झंडे गाड़ दिए, और फतह के शादियाने बजाते हुए वापस गए, और हुसैन अपनी सारी आल औलाद समेत ज़बह हो गए, कायनात का सबसे पाकीज़ा खून धरती पे बह गया, सबसे पाकीज़ा नस्ल अल्लाह के नाम पे ज़बह हो गया। इनसे ज्यादा पाक कौन होगा जिनके नाम हसन पैदा हुए। मेरे नबी ने हजरत अली से पूछा क्या नाम रखा है, कहा जी हर्ब, हजरत अली को बहादुर जंगजू उन्होंने नाम रखा हर्ब लड़ने वाला, तो हमने कहा नहीं मेरे बेटे का नाम है हसन। फिर हुसैन पैदा हुए, आपने फरमाया अली क्या नाम रखा है, उन्होंने फिर कहा हर्ब, आपने कहा नहीं इसका नाम है हुसैन। फिर फरमाया ये 2 नाम अल्लाह ने आज तक मेरी मेरी मेरे बच्चों के लिए संभाल के रखे थे, आदम की नस्ल में किसी को ये नाम नहीं मिले, सबसे पहले मेरे बच्चों को ये नाम दिए गए हैं। जिनके नाम अल्लाह रखे, अल्लाह ने जिनके नाम पसंद फरमाए अपने हबीब की जबान पर, माँ का दूध छूटने से पहले जिनको जन्नत की सरदारी मिले, सैयदा शबाब अहल जन्नत हसन वल हुसैन, जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं हसन और हुसैन। जन्नत का सर्टिफिकेट नहीं मिला, जन्नत की सरदारी का सर्टिफिकेट मिला है। ओहो हसन चेहरे सर और कमर पूरा अल्लाह के नबी के मुशाबे थे, कमर से पांव तक अपने बाप के मुशाबे थे। हुसैन सर चेहरा कमर अपने बाप के मुशाबे थे, कमर से पांव तक अल्लाह के महबूब के मुशाबे थे। तो इस मुशाबत की वजह से आप मजाकन फरमाया करते थे हसन मेरा बेटा है, हुसैन अली का बेटा है, जिन्हें गोद खिलाया, जिन्हें हाथों पे उठाया, जिन्हें कंधों पे बिठाया। अरब में ऐब था बच्चा उठाना, अरब बच्चे को उठाना ऐब समझते थे, घर के अंदर भी नहीं उठाते थे, घर से बाहर तो जाना नामुमकिन था किसी अरब सरदार के लिए, और 2 जान के सरदार बच्चों को या नहीं उठा, या उठाना भी कोई माकूल नजर आता है, दोनों हाथों में उठाए। मेरे नबी बाहर निकले तो हसन को इस कंधे पे बिठाया था, हुसैन को इस कंधे पे बिठाया, कंधों पे बिठा के बाहर निकले। एक बद्दू परेशान हो गया जो उन्होंने तो कभी देखा ही नहीं, या रसूल अल्लाह ये क्या, आपको इन बच्चों से इतना प्यार है। हमने कहा मैं नहीं, मेरा अल्लाह भी इनसे प्यार करता है, मैं भी इनसे प्यार करता हूं, मेरा अल्लाह भी इनसे प्यार करता है।
कि अल्लाह मैं इनसे प्यार करता हूं, तू भी इनसे प्यार फरमा। और जो अगली खुशखबरी सुनो, जो इनसे मोहब्बत करें तो उनसे भी प्यार फरमा, और जो इनसे बुग़्ज़ रखें उनसे बुग़्ज़ रखें, जो इनसे प्यार करें उनसे प्यार कर। गोद में खिलाया, सीने पे लिटाया, सर चूमा, माथा चूमा, होंठ चूमे, पूरे वजूद को अपने बोसों से सजाया, और उसी पे ये देखो घोड़े दौड़ रहे हैं, सर नेजे पर है, जिस्म पे घोड़े दौड़ रहे हैं। तो तुम्हारा फलसफा ये कहता है कि हुसैन नाकाम है और शिमर कामयाब है, क्योंकि वो पैसे वाला बन गया, इनकी तो सारी नस्ल जब हो गई। तुम कहोगे ये क्या जिंदगी, जिंदगी तो वो है जिन्होंने 3 बर्रे आजम की हुकूमत जीत ली, लेकिन मेरे अल्लाह ने क्या फैसला दिया, तारीख ने क्या फैसला दिया, कुरान ने क्या फैसला दिया, हदीस ने क्या फैसला दिया, इंसानों ने क्या फैसला दिया, कामयाबी का हार किसके गले में डाला, इज्जत का सेहरा किसके सर पर बांधा, और जिल्लत का काला दाग किसके माथे पे लगाया। तुम रोते हुसैन के लिए हो, वो काम यजीद वाले करते हो। इतना आली खानदान, इतना पाक पाकीजा, लफ्ज पाक भी उनकी पाकीजगी को बताने के लिए थोड़ा है। आए हाय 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 हाय, क्या सुनाऊं, मेरे नबी घर में आते हैं, ऐन लुका, दुनिया में आदम से लेकर आखिरी इंसान जो आएगा उनमें सबसे मसरूफ हस्ती मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, कि जिन पर 7 बर्रे आजम की जिम्मेदारी, क्यामत तक आने वाले इंसानों की जिम्मेदारी, इनसे बड़ी जिम्मेदारी कौन उठाए, किसने उठाई है, इसके बावजूद अपने बच्चों के लिए वक्त निकालते हैं। तुम पौंड कमाते कमाते बच्चों के लिए वक्त नहीं निकालते, तो बच्चे ड्रग नहीं बेचेंगे तो क्या करेंगे, शराब नहीं पिएंगे तो क्या करेंगे। आप घर तशरीफ लाते वक्त निकाल, ऐन लुका, मेरे शरारती बच्चे किधर हैं, तो उस फातिमा उनको तैयार करके भेजते, वो भागे भागे आते, मेरे नबी उनके लिए ऐसे घुटने टेक देते, हाथ टेक देते, फरमाते आओ भाई मेरी कमर पे चढ़ जाओ, दुनिया में इससे बड़े शाह सवार नहीं पैदा होंगे, न ऐसी सवारी न ऐसे शाह सवार, कमर पे चढ़ा के बिठा के कमरे में चक्कर लगाते घूमते, और फिर यूं सर उठा के कहते कैफ मतिया तो कुमा, तुम्हारा ऊंट कैसा है, तुम्हारी सवारी कैसी है। एक दफा ऐसे ही खेल रहे थे और उनको कमर पे बिठाया हुआ था, तो ऊपर से जाबिर बिन अब्दुल्ला, गलू इतनी बड़ी सवारी, तो आपने कहा वाह वाह इतने बड़े सवार, इतने बड़े सवार, ये घर की जिंदगी, मस्जिद फर्ज नमाज सबसे अजीम फरीजा अहले ईमान के लिए, नफल हो या सुन्नत हो, फर्ज हो या वाजिब हो, और जब बाजमात हो तो सबसे ज्यादा अजमत बढ़ जाती है। मेरे नबी नमाज पढ़ा रहे हैं, बाजमात इमाम हैं, सजदे में जाते हैं हसन कूद के ऊपर बैठ जाते हैं, और मेरे नबी सजदा लंबा फरमा देते हैं, पीछे वाले समझते हैं आप फौत हो गए, नमाज में फौत हो गए। पहली सब वालों ने ऐसे सर उठा के देखा थोड़ा सा कि मसला क्या है, देखा तो हसन, कभी हसन होते थे कभी हुसैन होते थे, दोनों एक की बात नहीं, दोनों भाइयों की बात, कभी ये कभी वो, जब जो आके बैठता आप सजदा लंबा कर देते। तो एक आदमी ने हाथ आगे बढ़ा के आपको नीचे उतारना चाहा, तो आपने बगलों में से देखा एक हाथ आगे बढ़ रहा है, तो आपने सजदे में अपना हाथ यूं करके रोका कि मत उतारो, जब तक वो बच्चे नहीं उतरे मेरे नबी ने सजदे से सर नहीं उठाया। हसन के साथ खेलते थे, बिठाते छोटे से, आप अपनी जबान दिखाते यूं, वो आप जबान को पकड़ने की कोशिश करते, आप जबान मुंह में ले लेते, फिर हंसते, फिर जबान निकालते, वो जबान को पकड़ते, फिर जबान मुंह में ले लेते हैं, ये हुसैन के साथ हो रहा है, ये हसन के साथ हो रहा है, और दोनों की कुश्ती करवाते, खुद खुद भी शरीक होते उनके साथ,
और दोनों की कुश्ती करवा रहे हैं। हसन बड़े थे, हुसैन छोटे थे, हसन ने दबा लिया। तो अब हुसैन को कहें, हुसैन शाबाश भाई, शाबाश, हिम्मत कर, शाबाश शाबाश शाबाश। तो बस फातिमा कहने लगी, या रसूल अल्लाह, अब हुसैन को शाबाश दे रहे हैं, हसन को नहीं दे रहे। आय हा, मेरे नबी ने कहा ये जिब्रील मेरे पास खड़ा हुसैन को शाबाश दे रहा है, मैं भी उसी को शाबाश दे रहा। सारा खानदान ज़बह करा दिया, कह या अल्लाह तुझे नहीं छोड़ूंगा, इन सब को ज़बह कर। मेरे बच्चे का हार्ट टूटा, चार पांच साल का था, वो चीखा तो मैं भाग गया, मैं उसकी चीख सुन नहीं सका, नहीं सुन सका। बच्चों के सर कट रहे हैं और एक आदमी सबर की तस्वीर खड़ा हो तुम्हें सबक दे रहा है, अल्लाह को राजी करने के लिए यहां तक जाया जा सकता है। तुम शराब नहीं छोड़ते, जुआ नहीं छोड़ते, हराम नहीं छोड़ते, सबर की तस्वीर। 14वीं सदी में ऐसा वाक्या ना आया, ना आइंदा ऐसा आएगा कि अल्लाह को राजी करने के लिए ये सस्ता सौदा है, ये महंगा सौदा नहीं है। लैतक तहलु वल अयाम मरीरतुन वलैतक तरदा वल अनाम गिदाब वलैतल्लज़ी बैनी व बैनक आमिरुन व बैनी व बैन अल आलमीन खराबु वलैत शराबी मिन विदादिक साफिया व शुरबी मिन माअल मईन सराबु इज़ा सह मिनक अल वुद्द फल कुल्लु हय्यनुन व कुल्लल्लज़ी फौक अत तुराब अत तुराबु। ये इमाम हुसैन इन अशार की तस्वीर थी कि मेरे मौला अगर तू मिला और जग चला गया सस्ता सौदा है, तू राजी हुआ सब रूठ गए सस्ता सौदा है, इन सब को कटवा देना तेरी नामूस पे, तेरी इज्जत पर, तेरे दीन पर, अपने नाना की नामूस पर, मेरे लिए कोई मसला नहीं, ये इज्जत का सौदा है, ये सस्ता सौदा है। एक बोल बोल के सबको बचा सकते थे और उस पर तौबा करने की भी जरूरत कोई नहीं थी, ज्यादा वो मकरूह था। एक जालिम की बैत करना जान बचाने के लिए जायज है, जालिम की बैत करना जान बचाने के लिए जायज है, लेकिन चूंकि आली घराना है, इनकी शान के खिलाफ है और पूरी आने वाली नस्लों को सबक देना है, तो इसलिए उनका नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। हालांकि ये हो सकता था कि अगर वो उसे नाजायज भी समझते हैं, यहां करके मदीने में जाके तौबा कर लेते कि अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह कहता ठीक है, पहले ही जन्नत के वारिस हो तुम, पहले ही जन्नत की वरासत मिली हुई है, सैयदा शबाब अहल जन्नत हसन वल हुसैन, मैं तो खप रहा हूं कि अल्लाह राजी होके जन्नत दे दे। आप सारे आए बैठे हो कि चलो अल्लाह की बात सुने, अल्लाह राजी होके जन्नत दे दे, पर क्या पता अल्लाह कहे मुझे मंजूर नहीं तुम्हारा कोई अमल, ये इनके तो कबूल हो चुके हैं, जाओ जन्नत के वारिस हो। फिर इतना बड़ा उफ। इमाम ज़ैनुल आबिदीन सारी रात रोते थे, सारी रात सोते नहीं थे, सारी रात रोते थे बैठकर मुसल्ले पे। तो उनके खादिम ने कहा, हजरत आप सारी रात क्यों रोते, आप दुनिया के भी बादशाह, दीन के भी बादशाह, अल्लाह ने दुनिया बहुत दे दी थी इमाम ज़ैनुल आबिदीन, दीन तो पहले ही था, तो वो फिर रो पड़े और फरमाया, मेरे दोस्त याकूब अलैहिस्सलाम का एक यूसुफ गुम हुआ था, वो भी मिल गया था, और 40 साल उसके पीछे रो रो के आंखें खत्म कर दी, मेरा तो सब कुछ मेरी आंखों के सामने ज़बह हो गया, मेरे भाई, मेरा बाप, मेरे चाचे, मेरी आंखों के सामने ज़बह हो के नेजों पे चढ़ गए, मैं कहां से हंसूं, ये मुझे कहां से नींद आए। चाहता तो इस वाक्य को रोका जा सकता था, ये आफत किसी और घर में अल्लाह डाल देता, अपने नबी के घर डाली और अल्लाह के नबी ने खुशी से मंजूर हटाया। आपने हजरत उम्मे सलमा को बुलाया, उम्मे सलमा मेरे पास एक फरिश्ता आ रहा है जो आज तक कभी नहीं आया, पहली दफा आ रहा है, तो देखो किसी को अंदर नहीं आने देना। तो उम्मे सलमा दरवाजे पर खड़ी होगी, थोड़ी देर में हुसैन आए कहीं से खेलते हुए, तो
तो उन्हें छलांग लगाई और अंदर। कुछ देर के बाद अंदर से अल्लाह के नबी के जोर जोर से रोने की आवाज। उम्मे सलमा रह न सकी, भाग के अंदर गई। देखा तो आपने हजरत हुसैन को यूं सीने से लगाया हुआ था और ऐसे जोर से अपने सीने के साथ लगाया हुआ था और फूट फूट के रो रहे थे। बच्चों की पता मेरा नाना क्यों रोई जाता, अब फूट फूट के रो रहे थे। आपकी हिचकियों की आवाज। उम्मे सलमा ने पूछा, मेरे मां बाप कुर्बान, आप क्यों रो रहे? उम्मे सलमा, ये जो फरिश्ता आया है ये मुझे खबर दे कर गया है कि मेरे इस नवासे को मेरी उम्मती ज़बा कर दे, मुझे मिट्टी दिखा के गया जहां उसका खून गिरेगा। अगर मेरे नबी हाथ उठाते तो अल्लाह हटा देता ये कुर्बान। हाथ नहीं हटाए, हाथ नहीं उठाए। तुम्हारे लिए हाथ उठाए, औलाद के लिए नहीं उठाए, कि उनकी कुर्बानियों को अपने दीन के लिए खाद बना दिया, उनके खून को अपने दीन का पानी बना दिया, उनकी बोटियों को अपने दीन की खाद बना दी, अपने घर में रखी कुर्बान। तुम्हारे लिए मांगा है 12 रबीउल अव्वल 633 ईस्वी, 7 जून 11 हिजरी, जाने का दिन है, मलकुल मौत आता है, बाहर खड़ा हो जाता है, जिब्रील अंदर आता है, या रसूल अल्लाह मौत का फरिश्ता दरवाजे पर है, अंदर आने की इजाजत चाहता है। क्या दरबार रिसालत है जहां मौत का फरिश्ता पूछ के आए। आपने कहा बुलाओ अंदर आओ। उसने कहा अस्सलाम वालेकुम या रसूल अल्लाह, सलाम किया। या रसूल अल्लाह मैंने कभी किसी को सलाम नहीं किया, पहली दफा आपको कर रहा हूं। फिर कहने लगा कभी किसी से पूछा नहीं, आपके बारे में अल्लाह ने फरमाया था पूछ के अंदर जाना, बिन पूछे ना जाना। और कभी किसी को इख्तियार नहीं दिया, आपको अल्लाह ने फरमाया कि मेरे हबीब आना चाहे तो ले आना, ठहरना चाहे तो छोड़ के आ जाना। इसको यहां छोड़कर उससे पहले का पूरा सुनो। इशराक के बाद आपने अपनी सारी बेगमात को बुला लिया, सबको सुकून से मिलके रुखसत कर दिया। फिर थोड़ी देर बाद अपनी बेटी फातिमा को बुलाया और उनको मिले सुकून से रुखसत किया, बल्कि उनके कान में कहा बेटी आज मैं जा रहा हूं। वो रोने लगी तो कहा रो नहीं, सबसे पहले तू मुझे आके मिलेगी। 6 माह बाद इंतकाल हो गया। फिर अपने दामाद अली को बुलाया, उनका सर अपनी गोद में रखा, उनके सर पे हाथ फेरा, कमर पे हाथ फेरा और उनको उनके लिए दुआएं देते रहे आहिस्ता आहिस्ता। लिहाजा पता नहीं क्या दुआएं दी, उनको रुखसत किया खामोशी के साथ सुकून के साथ। आखिर में हसन हुसैन को बुलाए। आपकी मुस्तकिल आते हसन को सीधे हाथ पे उठाते थे, हुसैन को उल्टे हाथ पे उठाते थे। हुसैन 6 साल के हैं, हसन 7 साल के। जूं ही यूं लिया वहीं आंखों से आंसू शुरू, टप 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 टप। एक को जहर में तड़पता देख लिया, एक को ज़बह होते नेजे पे चढ़ते देख लिया होगा। आंसू नहीं रुके, बारिश शुरू हो गई, बीवियों को देख के नहीं रोए, बेटी को देख के नहीं रोए, दामाद को रुखसत करके नहीं रोए, बच्चों को फरमाया ये मेरे दो फूल हैं दुनिया में, ये मेरी आंखों की ठंडक हैं, ये मेरे जन्नत के फूल हैं। जो ही यूं लिया वहीं आंसू, यहीं हाथ उठा देते या अल्लाह ये मैं क्या देख रहा हूं, एक जहर में तड़प रहा है, एक के जिस्म पे घोड़े दौड़ रहे हैं, ये मैं क्या देख रहा हूं, तो अल्लाह हटा देता। हाथ ही तो उठाने थे मेरे नबी ने, लेकिन अपनी 14 सदी बाद आने वाली उम्मत सामने थी कि इन्होंने क्या कुछ करना है। उनके लिए हुज्जत कायम करनी थी कि मुझसे ज्यादा तुम पे दुख है, मेरे बच्चों से ज्यादा तुम दुखी थे, मेरी औलाद से ज्यादा कीमती तुम्हारी औलाद थी। चुप खामोश, कुछ नहीं कहा, देखा और रुखसत कर दिया।
या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने कहा है आना चाहे तो ले आना, रहना चाहे तो वापस आ जाना। तो आपने फरमाया मैं कहूं तो मेरी जान निकालोगे का जी। तो आपने जिब्रील को देखा, जाऊं या रह जाऊं? तो जिब्रील ने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह आपकी मुलाकात के शौक में। quran.com वाह या रसूल अल्लाह, वाह या हबीब अल्लाह, वाह या नबी अल्लाह। मेरे नबी ने यहां एक सवाल उठाया कि जिब्रील वापस जाओ, अल्लाह ताला से पूछ के आओ मेरे बाद मेरी उम्मत के साथ क्या करेंगे। वाह मेरे नबी, वाह मेरे नबी, वाह मेरे नबी, आपने औलाद के बारे में कुछ ना पूछा, हमारे बारे में पूछा। पूरी उम्मत के हाथों में दोरी धार का खंजर है और हर खंजर नबी के सीने में उतर रहा। मौत का फरिश्ता खड़ा रहा, जिब्रील वापस गया तो वहां से पैगाम आया, मेरे हबीब आपकी उम्मत को अकेला नहीं छोड़ूंगा। का अल आन करत आईनी, अब मेरी आंखें ठंडी हैं, अब मुझे बुला अपने पास। इस कहने का मतलब क्या था कि जैसे पहली उम्मतों को बंदर खंजीर बना दिया, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। दुआ दो उस कमली वाले को जो ये काम करवा गए, वरना मेरे रब की कसम हम वो कुछ कर चुके हैं जो पहली उम्मतों ने उसका हजारवां हिस्सा नहीं किया। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने मछली खाई थी, अल्लाह ने कहा हफ्ते को ना खाओ बाकी दिन खाओ, उन्होंने खा ली। मछली किसी की जाती मिल्क, जाती प्रॉपर्टी नहीं थी कि किसी वो हौस तालाब की दरिया की मछली थी, हलाल। हफ्ते को नहीं खाने, उन्हें खाई, अल्लाह ने बंदर बना दिया। मां बाप की नाफरमानी मछली खाने से बड़ा गुनाह है। जाओ दुनिया में फिरो, माओ का हाल पूछो कि औलाद के हाथों किस तरह तंग है। तुम्हें यहां यहां तो जो कुछ है मैंने पाकिस्तान की सुना रहा हूं। एक बेटी मां को कह रही थी भौक नहीं, और मां के आंसू ऐसे गिर रहे थे, बेटी मां से कह रही थी भौक नहीं और ऐसे उसके आंसू गिर रहे थे। मेरे नबी से पूछा गया या रसूल अल्लाह क्यामत कब आएगी? आपने कहा अल्लाह को पता। का कोई निशानी बता दें? का जब माओ को जलील किया जाएगा आ जाएगी। मेरे नबी ने कहा काश मेरी मां जिंदा होती तो तुम देखते मैं उसकी कैसी खिदमत करता। चूंकि मां को देखा है, अब्बा को देखा नहीं, और 6 साल का जमाना गुजरा है, 6 दिन के बाद आंसू खत्म हो जाते हैं, चाहे मां मरे चाहे बाप मरे। हफ्ते बाद कभी कभी रोना आता है, 2 हफ्ते बाद रोना भी चाहो तो रोना खत्म हो जाता है। 6 बरस की उम्र में अबवा के जंगल काले पहाड़ों में मेरे नबी की मां को अल्लाह ने उठाया, और 57 साल के बाद मेरे नबी हज के लिए निकले मदीना से। 12,000 का काफिला चलते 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 अबवा में कुछ 70,000 हो चुका है, और आप अपनी ऊंटनी पे सफर पर हैं, रास्ते पर हैं। आगे अबवा का छोटा सा गांव है जहां सारे काफिले ने ठहरना है। आपने अपनी ऊंटनी को यूं मोड़ दिया पहाड़ों में, करीब के लोगों को पता है कहां जा रहे हैं, बाकी तो सब नया मजमा है, वो कह रहे हैं कहां जा रहे हैं, कहां जा रहे हैं। आप अपनी ऊंटनी को अंदर चलते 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 एक जगह ऊंटनी को बिठाया, एक पहाड़ है 70-80 फुट ऊंचा, उस पहाड़ पर चढ़े। वहां ऐसे ही चौकोर सा मैदान है, बाकी सारे पहाड़ यूं हैं। सन 2000 में मैं भी अम्मा आमना की कब्र की ज़ियारत पे गया था, जो मैं वहां मैं तुम्हें क्या बता। मैं ये वाक्या हजारों दफा सुना चुका हूं, हर दफा ही ऐसे रोने बैठ जाता हूं कि फिर मैं वहां नहीं खड़ा होता, फिर मैं वहां अबवा पहुंच जाता हूं। मैं देखता हूं 6 साल की उम्र में मेरे नबी को अल्लाह ने यहां इतना बड़ा इम्तिहान दिया कि जंगल में मां को मौत दे दी। 25 साल की उम्र में मां मर गई, अचानक मर गई, कोई बीमारी नहीं, कुछ नहीं, जिसको आज हम हार्ट अटैक कहते हैं, हार्ट फेलियर कहते हैं। इतना आखिरी जुमला कहा कुल्लु हय्यन मय्यित व कुल्लु जदीदिन बाल व कद वलदत तुहरा, बोला नहीं जा रहा था तो बुझते बुझते भड़कती शमा ने कहा बेटा हर जिंदा ने मरना है, हर जवानी ने ढलना है,
لگتا ہے تیری ماں کا آخر آ چکا ہے، لیکن میں نے ایک بچہ جنا ہے جو سارے عالم کو پاک کر دے گا. اور شمع خاموش ہوگی. کس طرح انہیں دفن کیا، میں وہاں کھڑا یہی سوچتا رہا کہ یہاں قبر بنائی کیسے ہوگی، تو پتھر ہیں، کوئی لوگ گزرے ہوں گے یا پتھر جوڑ کے. جب ام ایمن نوکرانی ساتھ ہیں، وہ ان کو لے کر نیچے اتری، اونٹنی کے قریب پہنچی تو آپ نے ہاتھ چھڑایا اور پھر بھاگے، پہاڑی پہ چڑھ گئے. ام ایمن پیچھے گئیں تو وہ منظر تھا کہ شاید اس وقت عرش بھی رو رہا ہوگا. اللہ کے نبی نے ماں کی قبر کو چمٹایا ہوتا سینے کے ساتھ، قبر پہ ایسے گرے پڑے تھے. اور جب ام ایمن قریب آئیں تو وہ نوحہ کہہ رہے تھے کہ پتھر بھی پگھل رہے تھے کہ ماں جی آپ کو تو پتا تھا، آپ کے سوا میرا کوئی نہ تھا، آپ مجھے چھوڑ کے کیوں چلی گئی، آپ مجھے چھوڑ کے کہاں چلی گئی. ام ایمن نے اٹھانا چاہا، انکار کر دے گا میں نہیں جاتا، میں نہیں ماں کو چھوڑ کے جاتا. کھینچ کے لے گئی، گھسٹتا ہوا بچہ پہاڑ سے اتارا. دو دن روتے روتے، مکے کا سفر ہے، پھر کھانا بھی بند ہو گیا، پینا بھی بند ہو گیا، سوائے زمزم کے چند گھونٹ پانی کے سارا دن نہ کھاتے تھے نہ پیتے تھے، اکیلے بیٹھے رہتے، نہ ماں نہ با نہ بھائی نہ بہن. اللہ 57 سال کے بعد ماں کی قبر پر پہنچے اور قبر کے سرحانے آ کر بیٹھے، گوڈے اوپر اٹھائے اور ہاتھ یہاں رکھے اور سر گوڈوں میں دے دیا، جیسے چھوٹے بچے رونے کی پوزیشن بناتے ہیں. یہ تو یہ چھوٹی جگہ میں دکھا نہیں سکتا، اور پھر جو رونا شروع کیا، اتنا روئے کہ ساری داڑھی سارا سینہ آنسوں سے بھر گیا، جیسے کوئی معصوم بچہ، جیسے 6 سال کا محمد رو رہا صلی اللہ علیہ وسلم. اتنا روئے کہ وجود ہل گیا. اور پھر فرمایا کہ میں آگے نہیں جاؤں گا، میں رات یہیں رہوں گا. تم کیا جانو رشتے کیا ہوتے ہیں، تمہیں صرف پونڈ گننے آتے ہیں، تم سے مراد میں بھی اور سارے بھی. کہ ناراض نہ ہو جاؤ، ساری امت کا یہی حال. رات وہاں گزاری، ہائے کیا کہہ رہے ہیں، کاش میری ماں کبھی ہوتی، میں ایسی خدمت کرتا کہ بریڈ فورڈ والے بھی یاد کرتے ہیں، میں ایسی خدمت کرتا کہ میں عشاء کی نماز کے مصلے پر کھڑا ہوتا اور سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور پھر ادھر سے میری ماں کہتی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا لبیک اما جی، ماں جی حاضر ہوں، ماں جی حاضر ہوں. مچھلی کھانا چھوٹا گناہ ہے، شراب بیچنا بڑا گناہ ہے، سود کھانا بڑا گناہ ہے، ڈرگ بیچنا بڑا گناہ ہے، چوری ڈاکے ظلم و ستم کیا امت نہیں کر رہی، بے گناہ قتل، جھوٹے الزام تہمتیں، کیا حشر کر دیا جنید جمشید کا، یہ اسلام ہے؟ اتنے نیک انسان، 17 سال سے اللہ کا نام لینے والا، اس پہ گستاخ کی تہمتیں، یہ امت کیا منہ دکھائے گی اللہ اس کا رسول کو، کہ جس نے منافقوں کو سینے سے لگایا، عبداللہ بن ابی جیسوں کے جنازے پڑھ دی، کہاں چلے گا، کہاں ڈوب گیا. اتنا زوال، اتنی اندھیری رات ہے کہ امید ہی ختم ہو گئی کہ پتہ نہیں دن بھی چڑھے گا. دین کے نام لینے والے جب دین کو ذبح کرنے پہ آ جائیں، ممبر پہ بیٹھنے والے جب نفرتوں کی آگ بھڑکانے لگے، کس سے غلطی نہیں ہوتی، ایک پاک انبیاء کی ذات ہے جن کی زبان پہ اللہ بولتا. باقی طارق جمیلہ روزانہ مجھے 40 سال ہو گئے بیان کرتے ہوئے، میں خطا نہیں کروں گا تو اور کیا کروں گا،
मुझसे पूछो तो सही, मैं गलती से कह गए हो, जानबूझ के कह गए हो सकता है मैंने गलती से कह दिया। अल्लाह ने तौबा रखी है, कुफर की तौबा, ये मेरे, मैं दर्द से बोल रहा हूं, जवाल है, जवाल, खौफनाक जवाल है। जब मिंबर पर बैठने वाले दीन से इतने दूर चले गए, अवाम का क्या। तुलैहा ने नबूवत का दावा किया और लड़ाई की सहाबा से, उकाशा बिन मोहसिन जैसे बदरी सहाबी को शहीद किया, इतने बड़े मकाम के सहाबी को शहीद किया, और हज़रत उमर के जमाने में तौबा करने आया, आपने गले लगा लिया, कभी तौबा तो सब कुफर के नबूवत के दावे। मेरा अल्लाह कहता, मैं तो हर बयान में कह रहा हूं कि धरती गुनाहों से भर के एक दफा कहो या अल्लाह मेरी तौबा, तो अल्लाह कहता जाओ सब माफ किया। ये मैं जवाल बताओ, आज उम्मत कितनी पस्ती में चली गई है, किस कदर फिरकावारियत ने एक अजदहा की शक्ल इख्तियार कर ली है, कि एक दूसरे को सलाम करने से के काफिर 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 कुत्ते खंजीर, मेरा नबी ऐसे बोलता था। मैं इंसान हूं, बोल रहा हूं, बोलते बोलते कोई गलत जुमला बोल सकता, गुस्साखी का जानबूझ के करने वाला यकीनन दारा इस्लाम से खार, अमल छोड़ने से आदमी काफिर नहीं होता, गुस्ताखी करने से, नमाज छोड़ने से काफिर नहीं होता, गुनाहगार है, नमाज का कि गुस्ताखी करने से वो दारा इस्लाम से निकलता है, लेकिन उसके लिए भी तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। लेकिन ये कितना तासुब है, नफरत है कि एक आदमी की 17 साल की पाक जिंदगी को एक गलती पर कुफर बना दिया। ये गिरावट है, जवाल है। हमें बंदर खिंजीर बनाने के लिए फिरकावारियत ही काफी थी, उस कमली वाले को दुआएं दो जिसने हसन हुसैन को जबा बने दिया, तुम्हारे लिए हाथ उठ, मेरी उम्मत के साथ क्या करेगा, पूछ के हो। और वहां से जवाब आता है, साथ दूंगा, यानी ये नहीं करूंगा जो पिछले, कूनू खिरदतन खासेन, हो जाओ बंदर खिंजीर, ये नहीं करूंगा, हो जाता ये जो कुफर अजका बबर खेसद कुजा मानिद मुसलमानी। भाइयो, मेरे नबी ने बड़े दुख देखे हैं इस उम्मत के लिए, इसे मत तोड़ो, मुसलमान बन के रहो, फिरकों में मत बटो। इस उम्मत में सहाबा के दौर से इख्तिलाफ है। मेरे नबी ने दुआ मांगी थी अल्लाह में इख्तलाफ ना हो, अल्लाह ने कहा मेरे महबूब इख्तलाफ होगा। इसका मतलब है इसके बावजूद हमें मोहब्बत का हुक्म है। मेरे नबी ने फरमाया इस्लाम का सबसे अजीम अमल क्या है, सहाबा ने कहा नमाज, आपने कहा नहीं, उन्होंने कहा जी जिहाद, आपने कहा नहीं, रोजा नहीं, हज नहीं, सदका नहीं, अच्छा तो क्या है, आपने कहा मोहब्बत। इस्लाम का सबसे अजीम अमल मोहब्बत है, जो उम्मत को तोड़ने वाली बात करता है वो मेरे नबी के सीने में सबसे गहरा खंजर उतारता है, जो उम्मत को फिरकों में बांटता है, तुम्हारे अंदर यहां ये जरासीम हैं क्योंकि तुम वहीं से आए हो, मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ता हूं, अल्लाह रसूल का वास्ता देता, सलमान बन के रहो। ये तो जाओ पाकिस्तान में देखो कितने सुहाग उजड़ गए, कितनी माएं नौहे उनके सुने नहीं जाते, यतीम बच्चों के सर पे हाथ रखने वाला कोई नहीं है। इसका इस फिरका वरियत की आग में जल गए। मैं आज को नहीं रोता हूं, मैं बगदाद को रोता हूं कि बगदाद में यही कुछ हो रहा था, उलमा आपस में दस्तो गरेबां, अवाम दस्तो गरेबां, समझाने वाले रोए बस करो बस करो, कोई और बड़ी आफत ना आ जाए, नहीं समझे तो अल्लाह ने मिटा दिया। स्पेन में गया 2-3 दफा, मैं रोया हूं, हुकूमत के जाने पर नहीं रोया, मैं इस पे रोया हूं कि जिस वजह से स्पेन का मुसलमान तबाह हुआ उसका हर सबब पाकिस्तान में मौजूद, और नहीं समझ रहे। मिंबर पे बैठने वाले से कैसे खता नहीं हो सकता, कोई सिपाही
को लिखा हुआ जिसको वो पढ़ रहा है, लिखे हुए में भी गलती हो जाती है, नकल करने में गलती हो जाती है। पाक पाकीजा जमाने हैं, जिन पर अल्लाह बोलता है वो खता से पाक। मेरे भाइयों, जबान की गलती को कुफ्र इस्लाम, इख्तलाफ राय को कुफ्र इस्लाम, इख्तलाफ अमल को कुफ्र इस्लाम, क्या जवाब दोगे आप? मस्जिद में बैठे हुए, चेहरे का रंग पीला पड़ा हुआ है, एक सहाबी आते हैं, काब बिन अजरा, या रसूल अल्लाह, माली अराक मुतगयर अल्लोन, आज आपको क्या हुआ है, आपका रंग बड़ा पीला है। आपने पेट पर उंगली रखी, काब काब मा दखल जौफी मा यदखल जौफ ज़ात कबदन मुंदु सलास, काब आज 3 दिन गुजर चुके हैं, मेरे पेट में एक लुकमा दाखिल नहीं हुआ। अब बाग में तशरीफ ले गए, अब्दुल्ला बिन उमर साथ हैं, खजूरें गिरी पड़ी, खराब खजूरें उठा के साफ करके, मिट्टी झाड़ के साफ करके खाने लगे, और अब्दुल्ला बिन उमर से कहने लगे, तू नहीं खाता? क्या जी, मुझे भूख नहीं। आपने कहा मुझे भूख है, आज चौथा दिन है मैंने कुछ नहीं खाया, चौथा दिन है मैंने कुछ नहीं खाया। ये वो हस्तियां हैं जिनके लिए जन्नत के दस्तरखान जमीन पे आ सकते हैं, फरिश्ते हाथ धुलाने के लिए खड़े हो सकते हैं, सोने चांदी के महल खड़े किए जा सकते हैं, जिसको अपने जिगर का टुकड़ा कहा फातिमा, जिसको जन्नत की औरतों की सरदार कहा, जिनका आसमान पे फैसला किया फिर जमीन पे जाहिर हुआ, आपने मिंबर पे खड़े होकर फरमाया, लोगों जिब्रील मेरे पास अल्लाह का पैगाम लाए हैं कि मैं अपनी बेटी फातिमा को अली के हाथ में दे दूं। उनके घर तशरीफ ले गए, वो बीमार थी, अब बेटी मैं अंदर आ जाऊं? मेरे साथ एक अरब सरदार भी, इमरान, अर्ज की, या रसूल, मेरे घर में तो कोई बड़ी चादर नहीं जिससे मैं कोई पर्दा कर लूं। अजीता, चादर मेंबर तभी बिछाई हुई, तो आपने अपनी चादर अंदर की, बेटा ये ले लो मेरी चादर, बाप की चादर से अपने जिस्म को लपेटा, आप अंदर आए, पूछा, बेटी सोना बीमार हो क्या? तो बाप को देख के रोने लगे, कया रसूल अल्लाह, भूख तो पहले ही थी, अब बीमारी भी आ गई है, दो इम्तिहान आ गए। ताइफ के पत्थर खा के मुस्कुराने वाला, ओहद पहाड़ में दान तुड़वा के साबित कदम खड़ा होने वाला, बेटी के आंसुओं ने मोम कर दी, और आपकी आंखों से बेसाख्त आंसू आए, और आपने ऐसे गले लगाया और आप भी रोने लगे, और कहा, बेटी वल्लदी बाथ अबा के बिलहक, उस जात की कसम जिससे कब्जे में तेरे बाप की जान है, और उस जात की कसम जिसने तेरे बाप को नबी बरहक बना के भेजा है, आज तीसरा दिन है तेरे बाप ने कुछ नहीं खाया। फिर फरमाया, मेरे रब ने मुझे कहा है, मेरे महबूब ये ओहद पहाड़ सोना चांदी बना दो, आपके कदमों पे कुर्बान कर दूं, तो मैंने कहा, नहीं मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए, मुझे नहीं चाहिए। मेरे भाइयों, मेरे नबी ने सुम्मत के लिए अपना सब कुछ लुटाया है, अपने घर को लुटा दिया, कुर्बान कर दिया, आखिरी थे, आपके बाद कोई आने वाला नहीं था, हर शाय मुकम्मल करके दी, ला नबी अबादी वाला उम्मत अबादकुम, मैं जा रहा हूं, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, तुम्हारे बाद कोई उम्मत नहीं आएगी, فليبلغ الشاهد الغائب, मेरा ये दीन आगे पहुंचाना तुम्हारे जिम्मे है। भाइयों, आप सब भाइयों की खिदमत में गुजारिश है, अपनी मंजिल अल्लाह को बनाओ, और रहबर मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाओ, जो आपको अल्लाह से मिला देंगे, अल्लाह से जोड़ देंगे। हमारी लॉटरी निकली कि हमें मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती मिले, आखिरी नबी, कायनात के नबी, इंसानों के नबी, जिन्नात के नबी। आप तो गुह का लफ्ज शायद भूल गए हों, गुह एक बड़ा जानवर होता है, इतना बड़ा, जिसे अरब जाहिलियत में खाते थे,
हमारे यहाँ चमार अब भी खाते हैं जो खेमों में खाना बदोश बहुत बड़ा होता है छिपकली नुमा। एक बद्दू शिकार करके गुजर रहा था आपकी महफिल से गुजरा, कौन है ये? कहा वो नबी है। आया गोह शिकार ज्यादा मरी हुई, उसकी दुम से पकड़ के यूं फेंका, कहने लगा मोहम्मद ये गोह अगर कह दे तो नबी है तो मानता हूं वरना नहीं मानता। और बड़े इत्मीनान से खड़ा हो गया कि मोया तो बंदा नहीं बोलेंदा जानवर की बोलना है। और वो ऐसे मरी पड़ी है तो आपने कहा या दब एगो, तो उसने आंखें खोली यूं सर उठाया, लबैक वसादैक मैं हाजिर, मेरे भाग जाग उठे, मुझे आखिरी नबी ने बुलाया। या ज़ैना मन वाफा यौम अल-क़यामा, ए क़यामत के दिन को खूबसूरत बनाने वाले इरशाद फरमाइए मैं हाजिर हूं। आपने फरमाया मन तअबुद, किसको याद करती हो, किसकी इबादत करती हो? कमन फिस समाए अर्शहु फिल अर्द सुल्तानहु फिल बहर सबीलहु फिल जन्नत रहमतहु फिल नार इक़ाबहु, मैं उसको याद करती हूं जिसका अर्श आसमानों में, हुकूमत जमीनों में, रास्ते समंदर में, रहमत जन्नत में, अजाब जहन्नम में। ओ बद्दू दी तो चौकड़ी गई। आपने कहा मन आना, आहा मन आना मैं कौन, मन आना मैं कौन? तो गोह ने कहा अंत रसूल रब्बिल आलमीन, आप रब्बुल आलमीन के रसूल हैं। अगली बात उससे भी खूबसूरत, वखातमुन नबीजीन, आप आखिरी रसूल हैं, आपके बाद कोई नहीं। कद अफलह मन सद्दकक वकद खाब मन कद्दबक, जो आपके पीछे चलेगा कामयाब, जो आपको छोड़ जाएगा नाकाम। उस गोह का इस बोल का वास्ता देता हूं कि वो इतना ईमान रखती है कि ब्रेडफोर्ड वालों को पैगाम पहुंच जाए 14 सदी के बाद कि नबी के दामन को थामोगे तो अल्लाह भी मिलेगा, दुनिया भी मिलेगी। अगर ये दामन छूट गया ना ये जहान है ना वो जहान है। उनकी जिंदगी इन सूरज से ज्यादा चमक, सूरज तो डूबता है, चांद तो घटता और बढ़ता है, सूरज में आग है, चांद में दाग है, मेरा नबी बे आग है, बे दाग है। वो गुरूब नहीं होता, हमेशा तुलू होने के लिए मेरे नबी की नबूवत हस्ती हैसियत को वजूद मिला है। किसी नबी की सीरत हमारे पास मौजूद नहीं है, वाहिद नबी है जो पैदाइश से लेकर दुनिया से जाने तक एक एक अदा मौजूद है। हस्ती तो हस्ती है, अरे मेरे नबी की बकरियों के नाम अजवा सुकिया जमजम बरका वर्षा इतलाल इतराफ कमरा गैफा, ये 9 बकरियां थी मेरे नबी की जिनके मैंने आपको नाम गिन के सुनाए हैं। और एक बकरा था उसका नाम था युम्न, और उसकी उसमें एक बकरी कमरा आपकी जिंदगी में मर गई। मेरे नबी ने तो अपने मेरे अल्लाह ने तो अपने हबीब की बकरियों को भी हम तक पहुंचाया है। जिंदगी तो जिंदगी है। दो गधे थे उफैर याफूर, दो खच्चर थे दुद्दुल फिद्दा, 4 ऊंटरियां थी अजबा जदहा शहबा कसवा, 2 ऊंट थे अस्कर और फैलब, चंद घोड़े थे, ये कम ज्यादा होते रहते थे, सबके नाम सुना दिए। लहीफ लेजाज तिराज सजिल सकब सबहा वर्द मुर्तजिज मुर्तजिल यासूब, ये मेरे नबी के घोड़ों के नाम हैं। वर्द कहते हैं गुलाब का फूल, उसको गुलाब का फूल का नाम क्यों मिला कि बहुत हसीन घोड़ा था। मेरे नबी ने आला सवारी पे चढ़ के तुम्हारे लिए रास्ता दे दिया, मेरे नबी ने दरमियानी सवारी पे चढ़ के तुम्हारे अच्छी सवारी पे चढ़ के तुम्हारे लिए रास्ता बना दिया कि आला सवारी रखना चाहो हलाल पैसे से जायज है यासूब और वर्द, अच्छी सवारी पे चढ़ना चाहो हलाल पैसे से जायज है ऊंट, दरमियानी सवारी पे चढ़ना चाहो हलाल पैसे से तरीका मौजूद है खच्चर, थकी हुई सवारी पे चढ़ना चाहो तो भी तरीका मौजूद है गधा, और गरीब हो तो पैदल भी मेरे नबी चले हैं। जिंदगी की हर अदा को अल्लाह ने तुम तक पहुंचाया है हुज्जत को तमाम करने के लिए।
कोई नबी नहीं जिनकी ऐसी जिंदगी की हर अदा महफूज हो। किसी नबी का नसल नसब पीढ़ी आदम अलैहिस्सलाम तक नहीं जाती। वाहिद नबी हैं जिनका नसब पीढ़ी आदम अलैहिस्सलाम तक जाता है, मुहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मुनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुबई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुद्रिका बिन इलियास बिन मुदर बिन नजार बिन मुअद बिन अदनान बिन अवद बिन हमैसा बिन सलामान बिन औस बिन बौस बिन कमवाल बिन उबई बिन अवाम बिन नाशिद बिन हिजा बिन बलदास बिन यदलाफ बिन ताबिख बिन जाहिम बिन नाहिश बिन माखी बिन आयफी बिन अबकर बिन उबैद बिन अद्दुआ बिन हमदान बिन संबर बिन यथरबी बिन यहजन बिन यलहन बिन इरअवा बिन आयदी बिन जीशान बिन ईसर बिन अकनात बिन ईहाम बिन मुकसर बिन नाहिद बिन जारे बिन समी बिन मजी बिन उवद बिन इराम बिन कैदार बिन इस्माईल बिन इब्राहिम बिन अदर बिन नाहूर बिन सरूज बिन रऊब बिन फाइज बिन आबिर बिन अरफ़क्शाद बिन साम बिन नूह बिन लामिक बिन मतूशाले बिन इदरीस बिन यरिद बिन मलहाइल बिन क़िनान बिन आनूश बिन शीस बिन आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। ये मेरा हबीब है। अब एक गिला करूं, 40 साल हो गए अल्लाह के नबी की जिंदगी बयान करते हुए, कभी किसी को दुख देने वाला बोल बोलने की कोशिश नहीं की। ये तबलीग का हमें सबक मिला, ये हमें हमने उस्तादों से सीखा। मैंने 8 साल पढ़ा, मेरे उस्तादों ने कभी किसी मुसलमान फिरके के खिलाफ मुझे एक लफ्ज नहीं पढ़ाया। मोहब्बत सिखाई, मोहब्बत सिखाई। अब हमें ही गुस्ताख रसूल का टाइटल दिया जा रहा है और हमें ही मुनकर रसूल कहा जा रहा है। तुमसे एक पैनी का सवाल नहीं है, एक पैनी का सवाल। अपने पैसे खर्च करके टिकट बुक, किसी इंग्लैंड वाले ने मुझे टिकट नहीं भेजा। मैं अपने टिकट पर आया, पहले भी आया और कई साल से आ रहा हूं। जरा आपको अल्लाह रसूल की तारीफ करके उम्मत पने का सबक दे के जाता हूं। वो तबलीग वालों को कहते हैं कि ये काफिर भी हैं, गुस्ताख रसूल भी, क्या जुल्म करते हो। किसी को काफिर कहना इतना आसान, ठेका ले ली, किसी और को जन्नत में जाने दो यार। कौन जालिम है जो नबी का गुस्ताख बन सकता है? इख्तलाफ राय है मसाइल में, कौन जालिम है जो पाक बीबियों का अजवाज मुताहरात का सहाबा का गुस्ताख बन सकता है? लेकिन इस कदर तासुब की पट्टी आंखों पर, मैं नहीं आग भड़का सकता। कितने दुनिया मेरे बयान सुनती, मैं नहीं भड़का सकता आग। मैं तो हाथ जोड़ता, भाई उम्मत बन के रहो, मुसलमान बन के रहो, जो तुम्हारा अकीदा है उस पर कायम रहो। औरों को क्यों इतना दूर करते हो? अपने नबी की जिंदगी पढ़ लो कि उन्होंने मुनाफिकों को सारी जिंदगी अपने से दूर नहीं किया। चलो कुछ मुनाफिक तो छुपे हुए थे जिनका किसी को नहीं पता था सिवाय अल्लाह के नबी के, लेकिन अब्दुल्ला बिन उबई का तो सबको पता था कि ये मुनाफिक, मेरे नबी पानी पी रहे थे। उनके बेटे अब्दुल्ला बिन उबई का बेटा अब्दुल्ला पक्के सहाबी, या रसूल अल्लाह थोड़ा पानी तो बचा दें। आपने कहा क्या कर रहे हैं? कहा अपने बाप को पिलाता हूं, शायद ईमान अंदर आ जाए। तो आपने बचा हुआ पानी दे दिया, कहा अब्बा पानी पी लो। क्या है? क्या मेरे नबी का झूठा पानी है, पी लो। कहा कोई पेशाब लिया वो पी लूंगा, ये नहीं पीता। उन्होंने वापस आकर कहा या रसूल अल्लाह मैं बेटा हूं, अब मुझे इजाजत है, मैं इसकी गर्दन उड़ाता हूं मुनाफिक की। आपने कहा नहीं अब्दुल्ला, तेरा बाप है तो खिदमत कर, मैं नहीं चाहता लोग कहें मोहम्मद अपने साथियों को कत्ल कराता है। मेरा नबी तो मुनाफिकों पे मेहरबान, उम्मत पर कुफर के फतवे, वाजिबुल कत्ल के फतवे। क्या तुम्हें मौत नहीं आएगी? तुमने अल्लाह के सामने खड़े होकर जवाब नहीं दिया? और जिस दिन वो मरा है उनके बेटे आ गए, या रसूल अल्लाह मेरे अब्बा को कफन के लिए कुर्ता दे देंगे? हमने कहा दे दूंगा। ये कौन है जिसने अम्मा आयशा पे तोहमत लगाई थी? ये वो आदमी है। सोचो सही, मुनाफ़िकत तो एक तरफ रख दो, सबसे प्यारी बीवी। एक साहब ने पूछा या रसूल अल्लाह आपको सबसे ज्यादा किससे प्यार है? आपने कहा आयशा से। भरी महफिल में कहा, अरब में इजहार मोहब्बत औरत के साथ ऐब था,
लेकिन आपने भरी महफिल में कहा आयशा से, वो घबरा गए, उनको तवक्को नहीं थी। कहा या रसूलल्लाह मेरा मतलब है मर्दों में किससे ज्यादा प्यार है। तो आप समझ गए कि उसको मेरा जवाब हजम नहीं हुआ। तो आपने ये नहीं कहा अबू बकर से, आपने कहा आयशा के अब्बा से सबसे ज्यादा प्यार है, जिनकी गोद में सीने पर सर था, कायनात की वाहिद खातून, माता फी सहरी व नहरी। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए यूं पड़े हुए थे और ये गाल ये सर अम्मा आयशा की ठोड़ी और सीने के दरमियान था, और कायनात की अफजल तरीन हस्ती ने कायनात की अफजल तरीन खातून के सीने पर जान दी। ये वो खातून है। यूसुफ अलैहिस्सलाम पे तोहमत लगी, शहीद शाहिद मिन अहलिहा, जुलेखा के अजीजों में एक ने गवाही दी कि यूसुफ सच्चे हैं, जुलेखा झूठी है। ईसा अलैहिस्सलाम की मां पे तोहमत लगी तो ईसा अलैहिस्सलाम ने अपनी मां की पाकीजगी की गवाही दी कि मेरी मां पाकीजा है। उम्मत की मां आयशा पे तोहमत लगी तो मेरा अल्लाह खुद गवाह बन के आया, मेरे अल्लाह ने गवाही दी। और सूरह नूर में 14 आयात उतारी, उन पे तोहमत लगाई, इतना बड़ा दुख दिया कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। और आप कह रहे हैं दे देता हूं। तुम सोचो तो तुम्हारी बेटी पे तोहमत लगा दे, तुम्हारी बीवी के तोहमत लगा दे पाकीजा औरत पर, तुम उसे कत्ल करने के पीछे फिरोगे या कम से कम जिंदगी भर का बायकॉट करोगे। ये वो खातून है जिनकी पाकी को बयान करने के लिए अल्लाह गवाह बना, कुरान गवाह बना, जिनका हुजरा मेरे नबी का रोजा बना, जहां 70,000 फरिश्ता सुबह आता है शाम तक दरूद व सलाम पढ़ता है, शाम को आता है सुबह तक दरूद व सलाम पढ़ता है। हाय क्या दुख नहीं देखा उस वक्त। और मेरे नबी कह रहे हैं ये लो मेरा कुर्ता, अपने बाप को कफन दे दो। फिर कहा या रसूल अल्लाह जनाजा पढ़ा देंगे। कहां पढ़ा दूंगा, शायद बख्शिश हो जाए। ये अब्दुल्ला बिन उबई का जनाजा है और आप अहद सहाबा को खड़े हुए हैं सफ बना के, तो उमर रजी अल्लाह सामने आके खड़े हो जाते हैं, या रसूल अल्लाह आपको पता है ये कौन है? कहा पता है, जानता हूं। तो आप इसका जनाजा क्यों पढ़ा रहे? कहा अब उमर मुझे अल्लाह ने रोका नहीं, ये कहा है पढ़ या ना पढ़ मैं माफ नहीं करूंगा, मैं पढ़ता हूं शायद माफ हो जाए। फिर कहा मेरे अल्लाह ने कहा है 70 दफा भी तो इनके लिए दुआ करेगा तो माफ नहीं करूंगा। मेरे नबी ने कहा अगर मेरा अल्लाह ये कहता कि तू इसके लिए अगर 70 दफा दुआ करेगा तो मैं माफ कर दूंगा, तो मैं इसके लिए 70 दफा दुआ कर देता। तुमने क्या कर दिया? फिर आपने जनाजा पढ़ाया, आप पीछे पीछे कब्र में दफन तक गए तो उसको कब्र में उतार चुके थे। आप जब पहुंचे आपने कहा बाहर निकालो, बाहर निकाला गया, सबके सामने मुंह से अपना थूक निकाल के उसके मुंह में डाला, शायद बख्शिश हो जाए। 100 मुनाफिकों ने कलमा पढ़ा ये मंजर देखकर। मेरे भाइयों मैं बड़े दुख से बोल रहा हूं, सुबह मेरा सफर भी है, जल्दी जाना है, मैं लंबी बात नहीं कर सकता हूं, लेकिन मैं अपना कलेजा निकाल के आपके सामने रख दिया है कि हम जिल्लत और पस्ती की इंतहा को पहुंच चुके हैं। जिंदाबाद मुर्दाबाद, ये काफिर वो काफिर, मार दो कत्ल कर दो। हद हो गई है। तो आओ भाइयों मिलके तौबा करें और उम्मत बन के रहें। ये तबलीग एक नेमत का मिली है तुम्हें, यह तबलीग सदियों बाद एक खूबसूरत काम मिला है जो फिरका वारियत का दाई नहीं है, जिसमें उम्मत का हर तबका चल रहा है। मैं अपने उन उस्तादों का शुक्र गुजार हूं जिनकी जूतियों में बैठकर उन्होंने हमें उम्मत पने का सबक सिखाया, हमें मोहब्बत सिखाई। मैं तुम्हें बता रहा हूं मिंबर रसूल पर बैठकर मैंने 8 साल 7 साल अपने उस्तादों के सामने कुरान भी पढ़ा, हदीस भी पढ़ी। उन्होंने कभी किसी मुसलमान फिरके के खिलाफ
हमारा जहन नहीं बनाया, सबके लिए हमें अपना अमल बताया, अकीदा बताया, पुख्ता किया, लेकिन किसी से मुतनफर नहीं किया। यही तबलीग का पैगाम है। आओ भाइयों, उम्मत बनकर रहें, मुस्लिम बनकर रहें, मुस्लिम बनकर रहें। अपने मकातिब फिक्र जो हैं रखो अपने पास, किसी को दुख तो न था। छोटी सी गलती पर कुफर, जुनैद के वाक्य ने मुझे हिला दिया है कि इतनी पस्ती कि गलती से निकलो वो भूल और उस पर कुफर और FIR। कहां चली गई इंसानियत? वो दीन छोड़ो, इंसानियत ही कोई नहीं। क्या किया था मेरे नबी ने? 18 बरस कत्ल के मंसूबे बनाने वाले मक्का वाले इंतजार कर रहे हैं, हुने कत्ल हो, आए हुने कत्ल हो, आए हुने तलवार आई, आए हुने तलवार आई। मेरे नबी ने फरमाया, जाओ माफ कर दिया। वो तुम तो उसके उम्मत थी, क्या कर रहे हो, किधर जा रहे हो? आज तौबा करो अल्लाह की बारगाह कि हम उम्मत बन के रहेंगे। चलो भाई दुरुशी पढ़ो जी। اللهم لك الحمد كما أنت أهله فصل على محمد كما أنت أهله وفعل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة www.dasquran.com